सब्सक्राइब कीजिए हाउस होल्ड क्राफ्ट को और बेल का आइकन को दबाइए सबसे पहले वीडियोस देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम दोस्तों को हाउस होल्ड क्राफ्ट चैनल की जानिब से खुशामदीद कहते हैं। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए खराटों से निजात के लिए एक बहुत ही कमाल नुस्खा लाए हैं, जिसको इस्तेमाल करने से अगर आप अपने घर वालों से परेशान हैं खराटों से, या खुद आपको खराटे आते हैं, तो आप जान इस बीमारी से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे तमाम नए अहबाब से ये गुजारिश है कि जिनने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो सबसे पहले वीडियो के नीचे दिए गए बटन को क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करें, ताकि इस तरह की मज़ीद अच्छी वीडियोज़ आप तक बआसानी पहुँच सकें। तो नाज़रीन, खराटों से निजात के लिए नुस्खा ये है कि काली मिर्च पाउडर 10 ग्राम, मल्टी 20 ग्राम, साथ पुदीना 1 ग्राम, इन तीनों अज्जा को मिक्स करके रख लें। सोने से पहले इन तीनों अज्जा की 1 ग्राम मकदार को आधा चम्मच शहद में मिक्स करके इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह नींद में खराटे कभी नहीं लेंगे। नाज़रीन, उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।